हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू योर चैनल एजे वो कैब, जहाँ पर आपको मिल रही है वो कैब ऑन डेली बेसिस। तो आज का हमारा वर्ड है छींक या छींकना। ये एक नाउन और वर्ब दोनों है फ्रेंड्स, जिसे इंग्लिश में कहते हैं स्नीज। स्नीज में एक ही वर्ड है जिसे नाउन और वर्ब दोनों है। एन एक्ट और द साउंड ऑफ स्नीजिंग इज स्नीज। चलो इसका एग्जाम्पल देखते हैं। वेन यू हैव अ कोल्ड यू स्नीज अ लॉट। जब तुम्हें सर्दी होती है तो तुम बहुत छींकते हो। सेकेंड एग्जाम्पल है वी शुड कीप हैंकरचीफ ऑलवेज व्हेन वी स्नीज। हमें अपने साथ हमेशा ही रुमाल रखना चाहिए जब भी हम छींकते हैं। थर्ड एग्जाम्पल है देयर वॉज अ लाउड स्नीज फ्रॉम समवन इन द बैक। पीछे से कहीं किसी से बहुत तेज छींक की आवाज़ आई। लाउड छींक हुई मतलब तेज छींक हुई, है ना। तो आज का वर्ड था स्नीज। स्नीज मतलब होता है छींक या छींकना दोनों। ये एक नाउन और वर्ब दोनों है, आप कैसे भी इसे यूज़ कर सकते हो। चलो अब मिलते हैं नए वीडियो में नए वर्ड के साथ, नए एग्जाम्पल्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। बाय बाय, टेक केयर एंड ऑल द वेरी बेस्ट।